It's hot. Cheese. 4, 5, 6, 7, 8. ये क्या खा रही हो तुम? What is this? चीज खा रही हो? पिज्जा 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 पिज्जा। टंगे टंगे दिखा दो। दिशा मेकिंग। दिशा क्या बना रही है? आटा के बनाओ तो। अभी तो तुम कर लो। आप तो क्या हुआ? तुम करो आप तो। लोग बनाओ। पप्पू कहाँ है? ये पप्पू है? कैसे बनाओगे? आटा बनाओगे? ऑयल लगा लो। ओके, ऑयल लगा के बनाओ। क्या बना रही हो तुम दिविशा? यम्मी है पिज्जा। ऐसे नहीं बनाते। मम्मा कैसे बनाती है पिज्जा? रोटी रोटी बना के। रोटी रोटी बनाओ पहले। Pizza baby, pizza baby, pizza baby, pizza. Bake me a pizza. Welcome to. Welcome Divisha. ये देखो तुम्हारा पिज्जा का सब सामान। ये भी तो डालना है पिज्जा में। हाँ? चीज भी डालेंगे। तुमको पिज्जा बनाना नहीं है? आना है ना? चीज है ये। क्या है? What is this? This is cheese. Yummy है? This is yummy. Cheese. Okay. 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 What is this? Chappa? Which color is this? Yeah. Yay! What? Purple. Yellow. Yeah. बताओ पहले कौन सा which color is this? ये कौन सा कलर है? पहले ये बताओ। What? ये? Purple. ये? Yeah. ये? Yellow. Good job! Cheese. What? White cheese है, okay. Side side. Give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played 10, he played knick-knack once Pizza again. baby. Give a dog a bone, Pizza baby. rolling home. अभी इस पे रखो। इस पे रखेंगे पहले को। थोड़ा तुम पीछे हो। ये तुम्हारा। ओ! फिर से करो राउंड एंड राउंड। इसको यहाँ से पकड़ो। ऐसे पकड़ो। होल्ड इट। इसको पोपो को यहाँ रखो। अभी देखो वेट 1 2 इस पे ये रखेंगे। ओके, चप्पल लगाएंगे। रुको वेट। अभी पोपू से नहीं करना इसको।
अभी इस पे चपा लगाओ, लाओ चपा दो मम्मा को। ये तुम इसे करना, ओके? मिक्सिंग चलो मिक्सिंग करो ऐसे सब। करो मिक्स करो। ये कौन सा कलर है? ये चलो बनाओ जल्दी। मिक्सिंग करो सब। ओके नाउ मम्मा की टर्न, ओके? डाल दो। वेट, रुक जाओ तुम। अब ये सब रखो, चीज रखो जल्दी से ऐसे इस पे रखो। हाँ तुम भी रखो। सारा चीज रख दो सब इस पे। ऐसे चीजी पिज्जा रखो। अब रेड रखो, रेड। पहले रेड तो फिनिश करो। हाँ फिनिश करो सब। यस अब रखो येलो कॉर्न रखो, कॉर्न रखो इस पे सब। ओके अब पर्पल रखो। मोर चीज डाल दो सब इस पे। फिनिश कर दो चीज। ये पहले चीज डाल दो। तुम फिनिश करो जल्दी से। ऐसे नहीं, ऐसे फिनिश। लो ये डालो पेपर। ऐसे डालते हैं, ऐसे करो। तुमको आता तो है। फिर से करो तो। ओके मम्मा करेंगे, तुम कर दो। हाँ बिट्टू। यस दिशु। ओके अब थोड़ा सा सॉल्ट डालो। ऐसे करके ऐसे ऑन। यहाँ से रुको। ओवन ऑन हो गया। वो देखो तुम पिज्जा देखो, दिख रहा है तुमको पिज्जा? कहाँ है पिज्जा? क्या है? तुम खाओगे? यम्मी यम्मी। कैसे खाओगे? यम करके चपा साथ खाओगे? ओके पिज्जा कहाँ है? कहाँ है? टाडा पिज्जा। पकड़ो ऐसे, दिखाओ इधर। पिज्जा दिविशा खाएगी पिज्जा। पापा खाना है। पापा कहाँ है? फोटो खींचते हैं। दिशु खाएगी पिज्जा। देखे इधर, हाय कर दो। साइकिल चलाने गए हैं ऑफिस गए। मामू पिज्जा देंगे, मामू को भी देंगे पिज्जा। वेट हॉट पिज्जा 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 पिज्जा। तंगी दिखा दो। बाय बाय कर दो। बाय करो तो, बाय कर।